आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ गाइस कि जब भी आप यहाँ पर फेसबुक एप्लीकेशन में आते हैं और यहाँ पर जो भी स्टोरी रहती है गाइस, जब आप स्टोरी यहाँ पर आप स्टोरी पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आवाज़ नहीं आती गाइस। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि कैसे आपको स्टोरी का आवाज़ लाना है गाइस। तो इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा और लास्ट एंड तक देखिएगा। अगर आप स्किप करेंगे वीडियो एक बढ़ाएंगे तो आपको समझ नहीं आएगा। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर आप जो भी स्टोरी को अंदर जाते हैं तो यहाँ पर आवाज़ नहीं आती। तो यहाँ पर गाइस सबसे पहली चीज़ यहाँ पर आपको देखना होगा कि जो स्टोरी है गाइस उसमें साउंड है क्या नहीं। यहाँ पर जैसे इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको सबसे पहले साउंड जैसे वो देखना है, साउंड आ रहा है या नहीं। अगर साउंड यहाँ पर नहीं रहता है गाइस, आवाज़ फिर भी नहीं आती, तो यहाँ पर आपको पहले कंफर्म करना है। अगर फिर भी साउंड नहीं आता तो यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको बैकग्राउंड में से कट कर देना होगा फेसबुक को। इसके बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको अपने फ़ोन की सेटिंग्स में आ जाना है, ऐप्स में आना है, ऐप मैनेजमेंट में आना है या फिर एप्लीकेशन मैनेजर में। इसके बाद फेसबुक सर्च करना है, फेसबुक में आ जाना है, स्टोरेज यूसेज में आना है, क्लियर कैच कर लेना है। क्लियर डाटा करेंगे तो यहाँ पर गाइस आपको फ़ोन नंबर वगैरह डालना पड़ेगा फिर से। उसके बाद यहाँ पर आपको फर्स्ट स्टॉप कर लेना है, ओके कर लेना है, बैक आना है। फिर यहाँ पर आपको गूगल प्ले स्टोर पे आना है। यहाँ पर आपको फेसबुक सर्च कर लेना होगा और यहाँ पर आपको फेसबुक एप्लीकेशन को अपडेट कर लेना है, जिससे गाइस आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है नीचे कमेंट कीजिए, मैं सॉल्व करने की पूरी कोशिश करूँगा। तो उम्मीद करता हूँ गाइस आपको समझ आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए थैंक यू वेरी मच।